मैं कल आया था भाई, कल आया था। अब जाना कब है वापसी? कल जाएंगे भाजी, आज नहीं जाएंगे, कल जाएंगे, क्योंकि कल होला मोहल्ला अटेंड करके फिर उसके बाद जाएंगे। क्योंकि कल शाम को निकल जाओगे? हाँ, कल शाम को निकल जाएंगे, क्योंकि ना कल का दिन मेन है थोड़ा सा ना, जो सारी चीजें है ना, वैसे तो सब कुछ मेन ही है देखो, बट कल और मजा आएगा। को ना यहाँ पर एक चीज और दिखाता हूँ, ये देखो बंदूक की तो वैरायटी यहाँ पर है ही है। एक ही कर रहे हो, गुदगुदिया क्यों कर रहे हो? एक गुदगुदिया क्यों कर रहे हो? फिर जी बंदूक केड़ी रखी हुई है ना तुसी? आराम से अंदर ना गुरुद्वारा साहब के दर्शन भी हो रहे हैं, और उसके बाद ना संगत आगे जाती है लंगर वगैरह खाने के लिए, और कुछ इस तरीके के भी अलग अलग नज़ारे हैं। सो एक एक करके ना अपनी इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ और सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। सो और आपका एक बार वेलकम कर देते हैं। सो व्हाट्सअप गाइस, की हाल चाल, वेलकम बैक टू माई न्यू ब्लॉग। और देखो आज वाला ब्लॉग हमारा यहाँ से नहीं, जहाँ से स्टार्ट हुआ था ना, आप एक बार वहाँ से चेकआउट करो, ठीक है? हाँ जी, की हाल चाल। देखो आज है डे टू अनंतपुर साहिब के अंदर मेरा, और मैं ना ये सेकंड ब्लॉग शूट कर रहा हूँ अनंतपुर साहिब के अंदर ही। बाकी एक चीज आपके साथ बहुत बढ़िया वाली शेयर करने वाला हूँ कि देखो यहाँ पर एक ग्रुप है ग्लोबल सिक्स के नाम से, जिन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट फिजियोथेरेपी कैंप लगाया हुआ है, और साथ के साथ रहने के लिए ना सामने वाली साइड पर फ्री शेल्टर हाउस भी दिया हुआ है। और आपका भाई भी ना कल रात को यहीं पर ही रुका था, क्योंकि भैया यहाँ पे ना इस टाइम पे संगत का रश बहुत ही ज्यादा वाला है, तो रहने की ना थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, तो इस चक्कर से ना अपने को रहने के लिए तो यहीं पर ही जगह मिली थी। और मैं आपके साथ इस कैंप के बारे में ना छोटी सी ना नॉलेज शेयर करता हूँ कि देखो यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट इस टाइप से फिजियोथेरेपी दी जा रही है। वीर जी वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वही जी की कर रहे हैं? वाहिगुरु जी का खालसा फतेह जी। ये वीर जी अपनी संगत आ रही है, तो इन्नी डेढ़ किलोमीटर दो किलोमीटर चल के आँदी है, इतने महाराज दर्शन करने लिए भी बहुत समा लग जाता है। ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਵੀ ਪਿੱਠ ਦਾ ਲੱਕ ਦੁੱਖ ਰਿਹਾ, ਲੱਕ ਦੁੱਖ ਰਿਹਾ, ਲੱਤਾਂ ਦੁੱਖ ਰਹੀਆਂ, ਗੋਡੇ ਦੁੱਖ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪਿੱਛੋਂ ਚੱਲਦੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਵੀ ਮਾਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਆਰਾਮ ਆਪਾਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਆਰਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਦੋਂ ਕਿਸੇ ਕੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਣੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਸੇਵਾ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵੀਰ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਇਹ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕਾਸਟ ਹੈਗਾ ਵੀ? ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕਾਸਟ ਹੈ, ਇਹ 3 ਦਿਨ ਦਾ ਸਾਡਾ ਕੈਂਪ ਸੀਗਾ, ਅੱਜ ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਅੱਜ ਰਾਤ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਅੰਕਲ ਜੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਆਰਾਮ ਆਇਆ ਵੇ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਚਲੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ। ਇਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਗੁਦਗੁਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਹ ਗੁਦਗੁਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਸ ਦਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੋਡੇ ਥੋੜੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਚੌਂਕੜੀ ਨਹੀਂ ਵੱਜ ਰਹੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਤੇ ਥੋੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਇਟਸ ਨਾਟ ਗੁਦਗੁਦੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਗੁਦਗੁਦੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਟਸ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਪ ਆਫ ਮਾਲਿਸ਼। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਕਿ ਗਲੋਬਲ ਸਿਕਸ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਇਹ ਕੀ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗਾ ਵੇ, ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲਾਈਕ, ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ? ਆਰਾਮ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਰਾਮ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਵੇ। ਚਲੋ ਗੁੱਡ ਹੈ, ਗੁੱਡ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਯਾਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗਲੋਬਲ ਸਿਕਸ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਥੋੜੀ ਜੀ ਬਾਈਟ ਦਿਓ। ਸਿੱਖ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਇਹ ਨਿਵੇਕਲਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵੱਲੋਂ ਚਲਾਏ ਜਿਹੜੇ ਲੰਗਰ ਨੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਚਾਹ ਦੇ ਲੰਗਰ ਕਹਿ ਲਓ, ਪਕੌੜਿਆਂ ਦੇ, ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਲੰਗਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਲੰਗਰ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫਿਜ਼ੀਓਥੈਰੇਪੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੈਨੂਅਲੀ ਕਹਿ ਲਓ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਾਲਿਸ਼ ਹੈ, ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀਰ ਜੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਟਾਈਪ ਨਾਲ। ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਲੱਤਾਂ ਨੂੰ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਮਸਾਜ ਕਰਨ ਲਈ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਮਸ਼ੀਨਸ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀਟ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਰਿਮਾਰਕਸ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਲੰਟੀਅਰਸ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਉਹ ਵਰਕ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸ਼ੈਲਟਰ ਹੋਮ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਆ ਕੇ ਕਹਿ ਲਓ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦਿਨੇ ਜਿਹੜਾ ਆਰਾਮ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਦਾਦ 'ਚ ਦੁਨੀਆ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ। ਸੋ ਕਈ ਜਣੇ ਤਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਇਕੱਲੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੂਮ ਵੀ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਸੋ ਰਹਿਣਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਜੇਕਰ ਇੱਕ ਰਾਤ ਰਹਿਣ ਲਈ, 2 ਘੰਟੇ 4 ਘੰਟੇ ਰਹਿਣ ਲਈ, ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਲਈ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬੈਟਰ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੇ, ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਅੱਗੋਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬਣਿਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਟੀਮਾਂ ਨੇ
ਇਦਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ। ਔਰ ਵੈਸੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਗਰੁੱਪ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਇੰਸਟਾ ਤੇ, ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ। ਓਕੇ, ਪੇਜਸ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੇਮ ਨਾਮ ਦੋ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਗਲੋਬਲ 6, ਗਲੋਬਲ ਅੰਡਰਸਕੋਰ 6। ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬੈਟਰ ਹੋਰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਨੋਟ ਕੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਪਰਫੈਕਟ ਹਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਸੰਗਤ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਢੰਗ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀਰ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। सो यार देख रहे हो आपकी यहाँ पे ना इस टाइप से कुछ मशीनें भी लगाई गई हैं जिससे कि ना लाइक ऑटोमेटिकली लोगों के पैर वगैरह दबाए जा रहे हैं और उनको आराम मिलता है। और वीर जी की हाल चाल है? सत श्रीकाल जी। श्रीकाल जी, बढ़िया लग रहा है वीर जी? हाँ, आराम आ रहा है गावे? चलो, आप जी भी आ रहे हैं आराम? जी बहुत वधिया आ रहा है जी, बहुत वधिया। चलो बहुत वधिया जी, बहुत वधिया। वीर जी बंदूकां केड़ियां रखी हुई है ना तुसी? ए बंदूकां केड़ियां ने? ये मसाज है। ए मसाज है की है? ए किस तरह काम करेगी जी? मैं हल्की जी चला के दिखाना यार। अच्छा, चलाना जरा इनू हल्की जी। ओके ओके, मैंने लगे पता नहीं कड़ी स्टेन करना रखे ना तुसी यार। कुछ इस टाइप की भी मसाजर है जो अभी चार्जिंग में लगे हुए हैं और इनका भी यूज अभी स्लोली स्लोली करके ना इन सब जगहों पर आएगा, ठीक है। ਇਸ ਗੋਡੇ ਵਿੱਚ ਪੇਨ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪੱਟ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਸਮਝਾਉਣ ਲੱਗਾ ਆ। ਨੋਰਮਲ ਤਾਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਪੈਰ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਨਾ ਲੱਗਣ, ਇਹ ਕੁਰਸੀ ਨੀਵੀਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੱਗਦੇ ਪਏ ਆ। ਨੋਰਮਲ ਆਪਣਾ ਗੋਡਾ ਸਿੱਧਾ ਕੀਤਾ, ਸਿੱਧਾ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਲੈ ਗਏ, ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਟ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਆਪਾਂ 10 ਤੱਕ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। 10 ਗਿਣ ਕੇ ਵਾਪਸ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਣਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਰਿਲੈਕਸੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ, 2-3 ਸੈਕਿੰਡ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉੱਪਰ ਲੈ ਜਾਣਾ, ਪੰਜਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਕਰਨੀ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। ਗਿਣ ਕੇ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਣਾ, ਇਹਨੂੰ 10 ਵਾਰੀ ਕਰਨਾ ਰਿਪੀਟ ਟੋਟਲ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ 10 ਵਾਰੀ ਕਰਨਾ, ਸੇਮ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਹ ਹੋ ਗਈ, ਦੂਜੀ ਟਾਵਲ ਲੈ ਲੈਣਾ ਕੋਈ, ਟਾਵਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਿੰਨਾ ਵਾਂਗੂ ਬਣਾ ਲੈਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗੋਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਲੈਣਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਆ ਜਾਣਾ, ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਲਓ। ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੰਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਦੋਨਾਂ ਗੋਡਿਆਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਘੁੱਟਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਇਆ, ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਘੁੱਟਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗੇਗਾ ਅੰਦਰਲੇ ਪਾਸੇ। ਪਹਿਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਟ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗੇਗਾ, ਦੂਜੀ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗੇਗਾ। ਉਹਨੂੰ ਘੁੱਟਦੇ ਘੁੱਟਦੇ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਗਿਣੇ। ਐਮ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਨਹੀਂ, ਆਪ ਨਹੀਂ ਘੁੱਟਣਾ, ਆਪਣਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਉਣਾ ਗੋਡਿਆਂ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਘੁੱਟ ਕੇ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਹੋਲਡ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਛੱਡ ਦੇਣਾ, ਇਹਨੂੰ 10 ਵਾਰੀ ਕਰਨਾ, ਦੋਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕਰੋ। 15-20 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਮਸਲ 'ਚ ਜਾਣ ਪੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਹਜੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਸਪੋਰਟ ਲੈ ਕੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਰਸੀ ਹੈ ਨਾ ਵਾਲੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਨਾ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੀ ਵੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਫਿਜ਼ੀਓਥੈਰੇਪੀ ਕਰਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੇਡੀਜ਼ ਹੀ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਸੈਕਸ਼ਨ ਪੂਰਾ ਨਾ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਵੇ। ਐਂਡ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਨਾ ਡਾਕਟਰਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਵਗੈਰਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਲਦੀ ਪਈਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਜੀ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਹੈਲਪ ਵਗੈਰਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਾ ਬਾਹਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈਗਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਦਬਾਓਗੇ ਨਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਜੋੜ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਫਲੈਕਸੀਬਲ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਯਾਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਾ ਜਲਜੀਰਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ ਮਨ ਤਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੀ ਲੂੰ, ਗਲਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪੀ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਵੀਰ ਜੀ ਮੈਂ, ਬਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਪੀਊਂਗਾ, ਬਟ ਪੀ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਭਾਜੀ, ਪੀ ਕੇ। ਮੇਰਾ ਨਾ ਵੈਸੇ ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਨਾ ਜਲਜੀਰੇ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ ਮਨ ਕਰ ਗਿਆ ਕਿ ਚਲੋ ਯਾਰ ਪੀ ਲੈਤੇ ਆ, ਔਰ ਇਸ ਚੱਕਰ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਜਲਜੀਰਾ ਪੀ ਲੈਣਾ। ਲੋਹਾ ਲੋਹੇ ਕੋ ਕੱਟਦਾ ਹੈ, ਹਾਂ ਜਲਜੀਰਾ ਜਲਜੀਰੇ ਕੋ ਕੱਟ ਦੇਗਾ, ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਕੋ ਕੱਟ ਦੇਗਾ। ਭਾਈ ਦੇਖਤੇ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਦੇਖੋ ਯਹਾਂ ਪਰ ਵੀ ਨਾ ਮਾਰਕੀਟ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਮਾਰਕੀਟ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਕਾ ਸਮਾਨ ਆਪਕੋ ਮਤਲਬ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹਾ ਹੂੰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਾ ਟੂਲਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਹੈ, ਘਰ ਕਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਬੱਚੋ ਕੇ ਲੀਏ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਯਾਰ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ। ਸੋ ਚਲਤੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਆਗੇ ਔਰ ਸਾਥ ਕੇ ਸਾਥ ਨਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦਾ ਵੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾਏਂਗੇ ਔਰ ਮਾਰਕੀਟ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਵੀ ਕੁਝ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿਖਾਏਂਗੇ ਔਰ ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਕਿ ਜੋ ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਨਾ ਬੜੀਆ ਬੜੀਆ ਯਹਾਂ ਪੇ ਖਾਣੇ ਪੀਣੇ ਕੋ ਮਿਲੇਗਾ ਨਾ ਭਾਈ, ਸਭ ਕੁਝ ਖਾਏਂਗੇ ਔਰ ਆਪਕੋ ਵੀ ਦਿਖਾਏਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। भाई यहाँ पे ना ऐसी कोई शॉप नहीं है जो चीज़ यहाँ पे ना अवेलेबल ना हो। भाई यहाँ पे एक बार चेक करो गाइस, एक बार आप चेक करो यार, यहाँ पे ना हर चीज़ मिल रही है। भाई देखो बुगनी वाला सिलेंडर, ओए होए, और ये भी देखो, ये भी सारी बुगनियाँ ही हैं काइंड ऑफ,
मनी सेवर काइंड ऑफ है ना। तो बच्चों को ना ये सब चीज़ें ना बचपन में ना लेके दे देनी चाहिए, सो दैट कि ना उनको ना इन्वेस्टमेंट की आदत पड़ जाए। और अगर बच्चे शुरू से ही इन्वेस्टमेंट की आदत डाल लेना तो वो कभी भी पैसा ख़राब नहीं करते, ये मेरा मानना है। ठीक है, तो देख लेना, ठीक है, किसी को अगर चाहिए हो तो ले जाना। बाकी यहाँ पर देखो बच्चों के मतलब की चीज़ें, घर की चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं इस दुकान पर। तो मेरे को इतना कुछ दिख रहा है ना कि एक एक कोने के अंदर, एक एक जगह पर ना बहुत वैरायटी है, बहुत वैरायटी है, मज़ेदार। ये देखो, और ये ना सरब लोहे के यहाँ पर बर्तन भी मिल रहे हैं भाई। ये सारे सरब लोहे के बर्तन हैं, जो प्योर लोहा होता है ना वो वाले बर्तन हैं। बाकी छोटे मोटे बच्चों के टॉयज़ हैं और कुछ इस तरीके की चीज़ें हैं, प्लस यहाँ पे ये चाइनीज़ टॉयज़ भी हैं। बट एक चीज़ आपको ना और दिखाता हूँ, यहाँ पे ना एक दुकान और है जहाँ पे ना बहुत सही से शस्त्र मिलते हैं, तो शस्त्र वाली भी दुकानें दिखाता हूँ। देखो सर, तो वैसे हर जगह पर टंगे ही हुए हैं, बट एक दुकान और है वो मैं देख रहा हूँ कहाँ गई यार, उसको ढूंढ रहा हूँ। वो आ रही आ गया। चलो आपको दिखाता हूँ। बाकी फिर भी ना इस मार्केट के अंदर ना आपको वैरायटी भरपूर मिलेगी, भरपूर, रज रज के। ओए होए ओए होए, जौन सी मर्जी दुकान पे नज़र उठा के देख लो, यहाँ पे बुक्स की भी बहुत वैरायटी है, शस्त्र की भी वैरायटी है, और ये सब चीज़ें भी है। अर्श पाजी क्या देख रहे हो, लेनी है क्या बंदूक शंदूक कोई? ना ना ना, ना। हैं नॉर्मल बंदूक क्या है, कोई वो नहीं है, है ना? ये जो भगाने के लिए होते हैं बंदर बंदर को। हाँ, ये बेसिकली छर्रे वाली बंदूक है, बंदर बंदर भगाने के लिए नहीं है, निशाना बढ़िया करने के लिए पाजी, निशाना बढ़िया करने के लिए। ठीक है, तो सही है। आपको ना यहाँ पर एक चीज़ और दिखाता हूँ, ये देखो बंदूक की तो वैरायटी यहाँ पर है ही है, ये सारी छर्रे वाली बंदूक है, ठीक है, नॉर्मल वाली है, कोई ओरिजिनल बंदूक नहीं है, एक निशाना बढ़िया करने के लिए है। बट वहाँ पे ना सामने देखो ये खंडा साहब, और खंडा साहब की भी ना यहाँ पे मेरे को बहुत वैरायटी देखने को मिल रही है, जो मैंने अभी ना कहीं और नहीं देखी। सो ये बहुत सही लग रहे हैं यार, मेरे को ये खंडा साहब बहुत पसंद आए हैं। सो जब मैं वापस जाऊँगा ना, जाने से पहले लेके जाऊँगा इनको। ओके, थैंक यू, बाय बाय। बाकी अगर किसी को ना शस्त्र चाहिए हो या कृपान वगैरह चाहिए हो, बढ़िया क्वालिटी की कृपान चाहिए हो ना, तो वो यहाँ से आके ना ले सकते हैं। ये देखो यहाँ पे ना काफ़ी अलग अलग साइजेस की और अलग अलग शेप्स की कृपान्स हैं। सारी कृपान्स की जो तो शेप्स है ना वो थोड़ी थोड़ी अलग है, वैसे सिमिलर ही होती हैं बट कुछ कुछ अलग है। बाकी यहाँ पर आपको ना अलग अलग देखो शस्त्र भी मिल जाएंगे, ये कृपाने हैं, ये छड़ी है, और हमारे सिंगों की ये भी कृपाने हैं, कड़ा साहब है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। देखो इतनी वैरायटी मेरे को यहाँ देखने को मिल रही है ना, इतनी वैरायटी तो मेरे को अमृतसर में भी देखने को नहीं मिली यार, सीरियसली। बाजी एक जगह आप भी जोड़ो बाजी, सोने आले काले। बाकी ना आपको एक चीज और दिखाता हूँ कि यहाँ पे ना गठरीघर देख रहे हो, ये जो सामान यहाँ पे पड़ा हुआ है ना, इसको ना हम लोग कहते हैं गठरीघर, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसके कोई चार्जेस नहीं होते हैं। संगत आती है, अपना बैग वगैरह यहाँ पे रखती है, बेसिकली जब इंसान घर से कपड़े वगैरह लेकर आता है ना, तैयार शहर होके सामान यहाँ रख के चला जाता है, और उसके बाद दर्शन करने लंगर खाने आगे चला जाता है। तो इस तरीके से ये गठरीघर बनते हैं, जहाँ पे हमें ना जगह मिलती है बैग्स वगैरह रखने के लिए, बैग वगैरह हम लोग रख के दर्शन करके वापसी में जाते वक्त ले जाते हैं। वैसे ये जो गठरीघर है ना, ये 24 घंटे खुला रहता है, जब मर्जी लो जब मर्जी दो, कोई चक्कर नहीं है। और ऐसे ना बहुत सारे आगे, हाजी आपने देखे गठरीघर ऐसे वाले? नहीं, तो अभी नए बने हैं, वैसे गुरुद्वारे का मैंने हमेशा देखा है। राइट राइट राइट। और बाकी देखो संगत यहाँ पे ना आ रही है, और बहुत ही जोश के साथ आ रही है, हर बंदे के अंदर ना बहुत रज के जोश है। और ये देखो ये सिंह साहब आ रहे हैं और जकारे छोड़ते हुए, गाइस जोश चेक कर रहे हो, जोश। ये देखो यार यहाँ पे ना टी शर्ट्स के ऊपर फोटोज वगैरह प्रिंट करी जा रही है, और ये देखो एक बारी किसी ने अपनी ना बेटे की फोटो प्रिंट करवाई है। कोई भी चीज प्रिंट करवाना चाहो ना तो करवा सकते हो। बाकी देखो आगे यहाँ पे ना गोभी के पकोड़े, पनीर के पकोड़े, आलू के पकोड़े, ये सारी चीजें ना शाम की तैयारी हो रही है, तो शाम को देखेंगे बाजी आते कि नहीं आते हैं, है ना? तो मैं दिन में भी खा गया पकोड़े। अरे वाह, क्या बात है, पकोड़े बनूंगा। देखो जी देखो कौन मिला हमारे को, हमारे बड़े भाई साहब, क्या हाल है बाजी, कैसे हो? भाई के साथ एक नेक्स्ट लेवल का अलग से प्यार है। मैं कल आया था भाई, कल आया था, कल जाएंगे बाजी, आज नहीं जाएंगे, कल जाएंगे, क्योंकि कल होला मोहल्ला अटेंड करके फिर उसके बाद जाएंगे, क्योंकि कल शाम को निकल जाएंगे, क्योंकि ना कल का दिन मेन है थोड़ा सा ना, जो सारी चीजें है ना, वैसे तो सब कुछ मेन ही है देखो, बट कल और मजा आएगा।
यार मेरे को तो ना मजा ही आ गया। इनफैक्ट कटका देख के ना मेरा भी मन कर गया कि मैं भी ना ये कटका और ये टेक्सचर वगैरह सीखना शुरू कर दूँ। बाकी जाके ना दिल्ली पता करूंगा कि जहाँ पर भी ना गत्का सिखाते होंगे ना, मैं वहाँ पहुँच के मैं भी ना ज्वाइन करूंगा और गत्के को सीखूंगा। बाकी आप भी सीखना अगर आपको टाइम मिले ना, तो ये चीज़ें आनी चाहिए थोड़ी बहुत ना इंसान को। मतलब आपको इतना आनी चाहिए आपके सामने अगर किसी के साथ गलत हो रहा तो हाँ उस चीज़ को रोक सकूँ। बिल्कुल सिंह पैदा हुए और आपको जरूरी है ये सब जाना, बल्कि इनफैक्ट सिंह नहीं हर किसी को सीखना जरूरी है, अहिंसा को रोकना जरूरी है भाई किसी के ऊपर हो रही हो तो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अपनी तरफ से गलत किसी के साथ करना नहीं है और किसी का गलत सहन करना नहीं है, राइट बाजी? बिल्कुल सही बात है। बाकी यार बहुत मजा आया और अभी ना चलते हैं थोड़ी देर रेस्ट करते हैं और उसके बाद ना आपको शाम को नज़ारे और दिखाएंगे आगे। अभी ना यार थक गए हैं चल चल के भी और बोल बोल के भी, मेरा गला भी ना वैसे बैठ गया है, तो थोड़ी देर चल के ना आराम करते हैं बैठते हैं और उसके बाद आपसे मिलते हैं 2 सेकंड के बाद। जरा रेस्ट कर लेना यार, ठीक है? तो भाई बहुत बढ़िया वाली नींद आई हम लोग ना वहाँ पे जाके ना अपने कैंप के अंदर पहले आराम किया और अब हम लोगों ने अपना ना सामान यहाँ पे गठरी घर में रखवा दिया है और गठरी घर वैसे ना जगह जगह पे बने हुए भाई, है ना? तो ये एक बढ़िया चीज है। तो जैसे मैंने आपको ना अपनी नोटिस कर देखो, हाँ जी हाँ जी, पीछे जोड़ा कर अच्छा ध्यान से पाजी कर रहा है, क्या कर रहे हैं पाजी? पॉलिश कर रहे हैं, पॉलिश कर रहे हैं। क्या बात है, क्या बात है पाजी, यहाँ पे यार हर बंदा सेवा कर रहा है, तरीके की सेवा चल रही है यहाँ पे, अनगिनत अलग अलग फैंसी सेवाएं चल रही हैं। क्या बात है, फैंसी सेवा मतलब कि बढ़िया बढ़िया लंगर भी मिल रहा है खाने के लिए। तो अभी ना हम लोग वही कुछ खाने के लिए जाएंगे, सामान हम लोगों ने यहाँ पे रख दिया है सेफ एंड साउंड। ये गुरुद्वारा शीशगंज साहिब है जिस जो मैंने आपको कल दिखाया था अपने ब्लॉग के अंदर, जिस गुरुद्वारे की ना बेसिकली गुरु गोविंद सिंह जी के लिए बहुत ज्यादा वाली मान्यता थी, क्योंकि पाजी आपको पता है जब गुरु गोविंद सिंह जी आनंदपुर साहिब का किला और आनंदपुर साहिब छोड़ के गए थे ना, तो इस गुरुद्वारे के गुरु गोविंद सिंह जी ने 3 परिक्रमा करी थी, 3 परिक्रमा करके अरदास करके उसके बाद वो आनंदपुर साहिब छोड़ कर गए थे। तो उनके लिए ना गुरु गोविंद सिंह जी के लिए ये जगह बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे हमारे 9वें गुरु गुरु तेग बहादुर साहब जी का शीश का संस्कार हुआ था। 2 सीजन साहब है हमारे, एक यहाँ पे और दूसरा चांदनी चौक जहाँ पे शहीद हुए थे। हाँ जी, ठीक है, तो आओ चले पाजी। गाइस चेक करो इस लड़की की दस्तार कितनी सुंदर लग रही है, बिल्ली किस तरह बंदी यार है दस्तार? ये दस्तार दे विच ही पट्टी ना खंडल आया है। अच्छा, मतलब दस्तार बंधन तो बाद बनने तो बाद ही। बहुत ज्यादा सोनी लग रही है दस्तार इस मुंडे ने जड़ी सजाई हुई है, स्पेशली मैं ना तेनू देख के अंदर आया खुद के की मैं क्या उस मुंडे ने रिकॉर्ड करने लगा। मैं थैंक यू, कितों आए गए तुसी? मैं चंडीगढ़ से आया। चंडीगढ़ तो चंडीगढ़ केड़ी जगह? सुवाणी तो। ओके ओके, चलो बहुत बढ़िया यार, दस्तार अद्दा ही सजांदे रहना। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। गाइस चेक करो यहाँ पे छोटी सी बच्ची को भी दस्तार कितनी सुंदर सजा दी है। बेटा की हाल है, की नाम है अपना? जसप्रीत कौर, ठीक है। बहुत सोहनी दस्तार लग रही है तुहाडी, बहुत सोहने लग रहे हो। चलो ठीक है, ओके, गॉड ब्लेस यू। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। एक्चुअली ना मेरा गला इससे मेरा थोड़ा सा बैठ गया है बोल बोल के और ब्लॉग बना के थोड़ा चीख चीख के ना, तो शायद इस वीडियो के अंदर ना मेरी आवाज फटी फटी आ रही होगी। भाई भूख लग गई थी तो मैंने सोचा कि चलो यार चल के ना लंगर खाते हैं। वैसे मैं कल भी यहाँ पर आया था बट ना कल यहाँ पर ना लंगर बहुत टेस्टी था, सो इसीलिए मैं दोबारा से आ गया हूँ। और भाई कुछ अच्छी बैठ गई है कर रहे हो, ये तो सामने देख रहे हो ना, ये रूम फ्रेशनर लगाया हुआ है जो कंटिन्यू चल रहा है, यहाँ के पूरे एटमॉस्फेयर को यहाँ के माहौल को बहुत ही बढ़िया किया जा रहा है। और ना बड़ी ना सही वाली फ्लावर की ना फ्रेगनेंस आ रही है, बड़ी सही वाली फ्लावर की फ्रेगनेंस आ रही है। देखो इसका पाइप कहाँ से आ रहा है, काजी देख रहे हो पाइप कहाँ से आ रहा है? हाँ पाइप आ रहा है और यहाँ के पंखे के रूप में स्प्रे हो रहा है। बंदे को ना अपनी लाइफ में एक बार ही होला मोहल्ला अटेंड करने के लिए आनंदपुर साहब जरूर आना चाहिए भाजी, बंदे को एक बार ही लाइफ में जरूर आना चाहिए। अपने आपको किसी भी चीज की दिक्कत नहीं होगी, इनफैक्ट चाहे आप लेडीज के साथ आओ चाहे आप बच्चों के साथ आओ, ये देख रहे हो मतलब लेडीज बच्चे बुजुर्ग सब लोग आ जा रहे हैं और किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही कम्फर्टेबली तरीके से आपको हर चीज यहाँ पर मिल जाएगी। बाकी चलते हैं सामने ना मेला लगा हुआ है तो उस मेले में चलते हैं, मेले वाली जगह पर होकर आते हैं, बट इस होला मोहल्ला को मेला नहीं कहते, ठीक है? ओए होए, ओए होए, क्या दिख रहा है यार, क्या बढ़िया लुक आ रही है गुरुद्वारा साहिब की, चेक करो यार मजा आ गया यार यहाँ से ना, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर, नेक्स्ट लेवल का जी, नेक्स्ट लेवल का।
मैंने अपने टाइम पे ना बचपन में ये वाला झूला बहुत झूला, मतलब घर वालों के साथ जाता था ऐसे ही, जैसे ये शरारते कर रहे हैं ना वैसे मैं भी शरारत करता होता था। और ये देखो वैसे ये कार चलाने में मस्त है ना एकदम, मैं भी भाई ऐसे वाले ही सेम मजे लेता होता था, ये तो मेरा बचपन है। हेलो हेलो हेलो, वो बेचारा ढूंढ रहा है कौन कर रहा है भाई गुरु। मैं ना कल के लिए बहुत ज़्यादा सुपर डुपर एक्साइटेड हूँ, बिकॉज कल है होला मोहल्ला। सो जैसे आज हमारे को ना बहुत मज़ा आया ना, वैसे ही अपने को कल भी बहुत मज़ा आने वाला है। सो इसलिए ना अभी तो मैं ना वापस जा रहा हूँ अपने रूम में रेस्ट करने के लिए, और कल के लिए ना अपने आप को थोड़ा सा चार्ज करेंगे। और साथ के साथ ना मैं अभी आया हूँ केमिस्ट पर दवाई वगैरह लेने के लिए, क्योंकि ना आज मेरा गला बैठ गया, तो दवाई वगैरह ले लेते हैं और कल की तैयारी करते हैं। जाके ना मोबाइल वगैरह और अपने ये माइक वगैरह सबको चार्ज कर लेंगे, साथ के साथ ना आप लोगों के लिए वीडियो वगैरह भी एडिट करनी है। तो इसलिए अभी मैंने अपने ना कैंप में वापस जा रहा हूँ, वहाँ जाके रेस्ट करूँगा और आपसे हम मिलते हैं कल वाले ब्लॉग के अंदर। तब तक के लिए बाय, थैंक यू टू ऑल एंड लव यू। और अगर आपको ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा है ना तो यारों दोस्तों के साथ अपने शेयर ज़रूर करना, ठीक है। चलो बाय।